खूबसूरत हो तुम, इतनी खूबसूरत हो तुम कि तुम्हारी हर चीज मुझे अब मेरा एक ख्वाब लगती है। बचपन गुजरे जमाना हुआ मगर वो नादानी अब भी कल की बात लगती है। सुना है रकीब को भी छोड़ दिया तुमने, सुना है रकीब को भी छोड़ दिया तुमने, अब तो फितरत में तुम्हारी हमें बेवफाई लगती है। तेरी जुबा इर्तियाश नजर आती है, इर्तियाश मीन्स कांपती हुई, तेरी जुबा इर्तियाश नजर आती है, अब तो कही गई तेरी हर बात मुझे एक झूठ लगती है। तेरी जुबा इर्तियाश नजर आती है, अब तो कही गई तेरी हर बात मुझे एक झूठ लगती है। अगले शेर में एक सच्चाई है कि तबाही बर्बादी जवल फरेब झूठ, कि तबाही बर्बादी जवल फरेब झूठ चारों ओर है, तबाही बर्बादी जवल फरेब झूठ चारों ओर है। हे खुदा तेरी बनाई ये दुनिया अब मुझे तेरी भूल लगती है, तेरी बनाई ये दुनिया अब मुझे तेरी भूल लगती है। अगर जरा ठहरो तो जानो मुझे, अगर जरा ठहरो तो जानो मुझे, मेरी तुमसे कोई पुरानी पहचान लगती है। तो अपनी अगली गजल की कुछ शेर सुनाऊंगा कि मैं जी रहा हूँ मगर सांस लेना मुझे आता नहीं, मैं जी रहा हूँ मगर सांस लेना मुझे आता नहीं, दर्द इतना है कि दर्द के सिवा अब मेरा कोई अपना नहीं, दर्द इतना है कि दर्द के सिवा अब मेरा कोई अपना नहीं। इतने करीब आकर जाना है मैंने तुम्हें जाना, इतने करीब आकर मैंने तुम्हें जाना है जाना, कि आईने में खड़ा वो जो आदमी है अब मैं उसे पहचानता नहीं। तेरी फितरत पे पूरा यकीन है मुझे, तेरी फितरत पे पूरा यकीन है मुझे, इसलिए अब मैं दुनिया को कहता हूँ कि अब मुझे तुझ पे एतबार नहीं। तेरी फितरत पे पूरा यकीन है मुझे, इसलिए अब मैं दुनिया को कहता हूँ कि अब मुझे तुझ पे एतबार नहीं। तू आए चली जाए और तोड़ जाए, तो आए चली जाए और तोड़ जाए, ये मुमकिन नहीं, ये मेरा दिल है तेरा कोई ख्वाब नहीं। एक शायर का शेर है कि पहले पत्थर को खुद पत्थर होना पड़ता है फिर जाते कुछ कारगर करता है। हाँ, तो उसी में अगर शायर के लिए तो इंसान को पहले बर्बाद होना पड़ता है, इंसान को पहले बर्बाद होना पड़ता है फिर उसके अंदर का शायर, पहले इंसान को बर्बाद होना पड़ता है फिर उसके अंदर का शायर अपनी जब्त खोकर, अपनी जब्त खोकर अपनी बर्बादी को शायरी करता है।